नमस्कार, गुड इवनिंग। आज हमारे क्लिनिक पे आए हैं मिस्टर प्रकाश, जो कि अपने बेटे की मेडिसिन मेरे से काफ़ी सालों से ले रहे हैं। विहान है उनका नाम। तो प्लीज़ आप बताइए कि आपका क्या एक्सपीरियंस रहा। गुड इवनिंग ऑल। हमारा बेटा 2 इयर्स का था जब से हम मैम से कंसल्टेशन ले रहे हैं मेडिसिन को लेकर के अपने बेटे के लिए। तो हमने ऑब्ज़र्व किया है कि मैम की मेडिसिन से मतलब इमीडिएट उसको असर कर जाती हैं मेडिसिन। मतलब हम जैसे एलोपैथी मेडिसिन की तरफ हमें जाने की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो एक जो वो मिथ है कि होम्योपैथी मेडिसिन से जल्दी आराम नहीं आता है, तो वो चीज़ हमने एक्सपीरियंस नहीं की है। तो इनफैक्ट हमें ज़्यादा रिजल्ट्स अच्छे मिले हैं इन टर्म्स ऑफ रिकवरी कह लो आप। तो मतलब विहान को क्या क्या प्रॉब्लम्स आई, जैसे शुरू से आप ले रहे हैं मेडिसिन मेरे से? मतलब जैसे समटाइम्स फूड पॉइजनिंग, फीवर है, कफ, कोल्ड, नॉर्मली जो डिजीज़ मतलब बच्चों में यूजुअली रहती हैं, तो सेम इसी के लिए हमने कंसल्टेशन आपसे लिया है। तो उससे आपको लगता है कि उसकी इम्यूनिटी भी इनहेंस हुई है? यस, इम्यूनिटी के लिए भी हमने समटाइम्स जैसे उसको भूख भी कम लगती थी और जब बहुत जल्दी बीमार होता था तो वो काफ़ी हाँ, अच्छे रिजल्ट है, इम्प्रूवमेंट्स सेटिस्फाइड। हैं। यस, वी आर सेटिस्फाइड। तो आप लोगों को सजेस्ट करेंगे कि बच्चों के लिए, जैसे हम एलोपैथिक में जाते हैं सर्दी जुकाम में, फीवर में, तो दे मोस्टली गिव्स नेबुलाइजर्स, है ना, करेक्ट, पंप्स देते हैं, तो वो कितने Correct. हार्मफुल हैं, द पीपल डोंट नो अबाउट इट। करेक्ट मैम, सो करेक्ट। जो होम्योपैथी है वो बहुत ही सेफ एंड इफेक्टिव मेडिसिन है, जिससे आप ये सारी चीज़ों को बड़ी करेक्ट, सॉफ्टली हैंडल कर सकते हैं। यही क्योंकि सोच के हम होम्योपैथी की तरफ आए थे। देन आई स्ट्रांगली रिकमेंड कि लोगों को भी इसकी तरफ जाना चाहिए, बिकॉज रिजल्ट्स पे अगर हम जाएं तो इट नेवर गिव्स यू एनी हार्मफुल इफेक्ट्स ऑन योर बॉडी, एग्जैक्टली स्पेशली फॉर किड्स। बिल्कुल और हमें मतलब होम्योपैथी पे जाना चाहिए। राइट। थैंक यू सो मच। थैंक यू।